तो ये है नथिंग का फोन 1 जिसके 5 कूल फीचर्स आज मैं आपको बताने वाला हूं। इसके बैक साइड में टोटल 900 एलईडी लाइट्स है जिसका पैटर्न कुछ ऐसा दिखता है और इसकी लाइट रिंगटोन्स के हिसाब से भी ब्लिंक करती हैं। आप इसमें अपने हिसाब से भी कोई रिंगटोन लगा सकते हो। जब भी आप इस फोन से हे गूगल बोलोगे तो नीचे लगी हुई लाइट रिएक्ट करेगी। इवन आप चार्जिंग पे लगाओगे तब भी ये प्रोग्रेस बार की तरह आपको बताएगी कि भाई कितनी बैटरी चार्ज हो गई है। फोन को ऐसे फ्लिप करके रखते हो तो ये फोन साइलेंट मोड में चला जाएगा और फिर आपको लाइट्स के थ्रू कॉल या मैसेज के नोटिफिकेशन इंडिकेट होंगे। वीडियो रिकॉर्डिंग के टाइम पे बैक में रेड एलईडी लाइट ब्लिंक होती रहेगी, इससे पता पड़ेगा कि आपकी वीडियो रिकॉर्ड हो रही है।